वेलकम गाई माय यूट्यूब चैनल ऑटोमोबाइल मैकेनिकल ज्ञान। गाई आज हम लोग जेसीबी का 5 मॉडल है, तो इसका स्पेंडल का काम करेंगे, पुशपिन का। तो इसका हब का भी साइज़ ख़राब है, बैरिंग का। तो बैरिंग साइज़ ख़राब है हब में, बैरिंग हब चेंज करना हो तो चेंज करेंगे। तो गाई पहले हम लोग इसका कप खोलेंगे। एल की बोल्ट लगा हुआ है। असली तो लोहे का पुट्ठा काम करता, देसी पक्के प्लास्टिक वाले नहीं काम करते। थोड़े हीट हो के ना नरम हो के सीधे हो जाते, हवा घटा जाती है। सस्ती लगती है कटोरी तो तूड़ी ठीक है सामने गुल्ले की तूड़ी ठीक है। देखें हाँ कर दे आ रही है आ रही है चल रही थी पेन गड्डी आई है जी रही बड़ा पत्तना स्पेंडल हाँ पेना करना गिरेगा। हाँ जी हाँ जी हाँ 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 जी हाँ करना हाँ कट फिर कटर पेन कट कर दो मूवी तक कट है और बंद कर दे कड़ा जाऊंगा पक्की गल ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਭਾਲ ਦਿੰਦਾ ਵਧੀਆ ਜੀ। ਆ ਚੈੱਕ ਬਣਾ ਹਿੱਲੀ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਤੇ ਹਿੱਲਦੀ ਹੈਗੀ ਆ ਨਾ ਉਹ ਦੇਖ ਨਾ ਵਿੱਚ ਜੂ ਇਹ ਉੱਥੇ ਵਾਲਾ ਯੰਤਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੱਢਣਾ। ਜੇ ਟੁੱਟੀ ਜਾਵੇ ਵਧੀਆ ਹੈਗਾ, ਮਿੱਟ ਲਾ ਕੇ ਵੱਜਦਾ ਜਾਊਗਾ, ਨਹੀਂ ਇਹਨੇ ਮੂਹਰੇ ਘੰਟ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਪਿੰਡ ਤਾਂ ਹੋਣਾ ਰਲੀ ਕਿੱਥੇ
जिद्दां ही आ जाता, जिद्दां ही आ जाता। हाँ जी ये एक साइड का स्पेंडल निकाल लिया, तो इसका जो बुश है नया लगवाएंगे। तो अभी दूसरी साइड का भी वैसे ही खोलना है जैसे इधर का खोला। हाँ जी इसका दूसरी साइड का भी स्पेंडल खोल लिए थे हम लोग। तो इसका जो बुश लगने वाला था बुश लग गया, इसका नया बुश लगा दिया है। और वह इसका फेस भी सही होना चाहिए जहाँ पे थ्रस्ट वायरिंग काम करेगा। तो गई सामान वॉशिंग कर लिया, तो यहाँ पे किंग पिन बैठता है उसका बहुत साफ कर देना। आधा स्टैंडर्ड साइज है नहीं। अपना घर बाहर नहीं है। तो इसका थ्रस्ट वायरिंग रखा है नीचे। नवी बासल दे। तो वह इसका जो प्ले है पूरा सेटिंग कर देना है, जो भी समय लगेगा बेरिंग के साथ। खुले आनु मोटी बस लोड दे। हाँ जी ये पिन लगाने के बाद इसका कटर बोल्ट है ये लगाएंगे। पेपर का उत्थे जाके ना तो करनी। तो ये कटर बोल्ट लगाने के बाद तो सील साइज का जो भूसा है वो लगाए हैं।
तो इसका न्यू सील लगा रहे हैं। हाँ जी गाइस, हम लोग न्यू बैरिंग लगाएंगे। तो जो बड़ा वाला बैरिंग है इसका 3780 नंबर है इसका, और ये छोटा वाला बैरिंग है तो इसका 501349 नंबर है। तो गाइस इसका न्यू बैरिंग लगाने की वजह से तो जो हब का पुराना बैरिंग लगा हुआ था तो उसका कप निकाल दिया, न्यू लगा दिया। अगर आपके पास पुराना बैरिंग सही है, पुराना लगाना है तो फिर निकालने की ज़रूरत नहीं है, हम लोग नया लगा रहे हैं। तो कप चेंज कर दिया, अब इसका सील लगाएंगे। तो भाई बड़ा बैरिंग लगा दिया है, तो अब इसका हब चढ़ा देंगे स्पेंडल पे। तो भाई इसको चढ़ाने के बाद बाहर का छोटा बैरिंग लगाएंगे। उधर चाल ही नहीं है कि चबूस लिया। तो भाई इसका वार्शर लगाएं। तो भाई नट लगा दिया, इसका टाइट कर देंगे। यार हुण उधरों तो कर ला, कमा के भी देखना, इनू कराई जाना तू। तो भाई इसका नट इस हिसाब से टाइट करना है भी ये अपना जो हब है ज़्यादा टाइट भी ना हो, नट टाइट करने की वजह से। और इसमें ढीला भी नहीं रखना है, जो प्ले ना रहे इसमें बैरिंग में। तो हिला के देख लेना इसको। ज़्यादा तो नहीं टाइट हो, नूरा नू आ जाता। तो इसका अभी कप लगा देंगे, पिन लगा दिया।
हाय। तो भाई इसका हब कंप्लीट हो गया है फिटिंग। तो किंग पिन का बुश था वो भी स्पेंडल सब हो गया। तो ऐसे ही ड्राइवर साइड का यहाँ पे जैक लगा होता है, साथ में कनेक्ट किया होता है स्पेंडल के साथ, उधर का फिटिंग करेंगे। अभी दूसरी साइड का स्पेंडल फिट करने लगे हैं ड्राइवर साइड का। तो इसमें जो बैरिंग डाल रहे हैं हम लोग उधर भी लगाए हैं दूसरे चक्के में, तो जो टेक्सन के हैं। छोड़ दे बैरिंग पे है मिट्टी पई जाती है उतना गिरेगी यार। पिन फट लाता हम। कमाड़ो करना किथे गया था कैटर कुटर। बस दे रौला पाਉਂਦਾ फिरी जाने हुंदा। बड़ा सरदार उठ खड़ा कि नहीं? तो इसका कटरपन लग गया। चाह भी भेज देंगे को नाल ही पानी भी। गई इसका हब का साइज ख़राब हो गया था पुराने वाली का, तो हम लोग नया हब फिट करेंगे। तो इसका जो कप था बैरिंग का वो हमने लोगों ने लगा दिया। तो भाई यहाँ पे इसका निपल भी दिया हुआ है, इसको ग्रीस करते रहना चाहिए। हब ग्रीस हो जाती है इससे। हथ पा लैंदा ना माड़ा मोटा ना नाल देख। ये मम्मी गिर गई यार कई झड़का झुड़का पे गया तो भाई फिर दिखाओ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ ਮਣਕੇ ਮੁਣਕੀ ਜੀ ਨਾ ਕੋਈ ਬਾਹਰ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਪੈ ਗਈ ਹੋਵੇ। ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਵਧੀਆ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦਵਾ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣੇ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕਹਿ ਦੂੰ ਮੁੰਡਾ ਬਹੁਤ ਸਾਊ ਨੇ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਮੂਹਰੇ ਸੜਕ ਵੀ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ। ठोकूगा टाइट होगा।
ਨਿਕਲੇ ਚੰਗਿਆਲੇ ਵਰਗੀ। ਹਾਂ ਜੀ ਹਾਂ। ਜੀ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਮੰਗਾਇਆ ਸੀ, ਉਧਰ ਲਾਤਾ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਤੋਂ ਠੇਕੇ ਕੋਲੋਂ ਜੀ। ਅੱਛਾ ਉੱਥੇ ਫਿਰਦਾ ਉਹ ਪੂਰਾ ਜਾਊਂ ਜੀ। ਤਾਂ ਭੈਣ ਚੋ ਮਰ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਥੱਲੇ ਆ ਕੇ। ਹੋਰ ਹੁਣ ਦੱਸ ਗਈ ਛਾੜੀ ਉਹ ਮਾਰਦੀ ਫਿਰਦੇ ਛਾਂ ਲੋਹੇ ਦੀ ਹੋਊ ਟੱਪੋ ਜੀ। ਹਾਂ ਬਾਈ ਆ ਧੂਰੀ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਨਿਬੇੜ ਲਾਂ ਦੋ ਭੈਣ ਚੋ। ਇਹ ਡੱਗ ਪੱਟ ਪੱਟ ਲੋ ਉੱਥੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੋ ਜਾਏ भाई नवे थावे हाँ जी, इसका कप लगा देंगे और जान लगा के कप लगा देंगे। भैन दे किवें छड्डे उत्थों किवें भैन दे 4-5 लियाई बैठे स्पूल जे लिया। मैनूं पता सी दसता सी भी टोबे ते चलदी मशीन। मैं कहा यार पहलां तां उहनूं धवाउण सारी नूं ते बाहर पिंड दे कोठी जी पाई होई भैन चो। एक असीं तां देख लिया नवां ही काम देखिया।